दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि बच्चों को सर्दी जुकाम से कैसे बचाया जा सकता है। तो उसके लिए मैं आज लेके आया हूँ एक नया सिरप जिसका नाम है चेस्ट एंड कोल्ड डीएस। आप देख सकते हैं ये चेस्ट एंड कोल्ड डीएस सिरप जो है ये सिप्ला कंपनी बनाती है और मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगा। इसका इस्तेमाल जो होता है वो सर्दी में, जुकाम में, बुखार में, अगर बच्चों की नाक बह रही है, काफ़ी दिनों से परेशान है तो ये सिरप आप उन्हें दे सकते हैं। एक चम्मच करके दिन में 2 बार दे सकते हैं, ज़्यादा दिक्कत है तो दिन में 3 बार दे सकते हैं। और समस्या काफ़ी गंभीर है, कई दिनों से सर्दी जुकाम है, नहीं ठीक हो रहा है तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।